लड्डू रात को अपने खेत में सो रहा था। आधी रात को लड्डू को किसी के चलने की आवाज आती है। लड्डू ने आंख खोलकर देखा तो पास के पेड़ के नीचे एक परछाई इधर उधर घूम रही थी। लड्डू घबरा के उठ जाता है। लड्डू धीरे धीरे परछाई की ओर जाता है, लेकिन परछाई एक पेड़ के नीचे रुक जाती है। तभी परछाई लड्डू की तरफ बढ़ने लगती है। लड्डू दौड़ के जाके सोने के नाटक करता है और प्रार्थना करता है, हे भगवान जल्दी से सुबह हो जाए। और लड्डू जागते हुए पूरी रात बिताई। दोस्तों, स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और कमेंट में बताना वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो।